نحمدك يا من ترنمت بسنائه وركل لسان وتغنت بتحليله عنادل الكيان والصلاة والسلام على حبيب الرحمن أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة صدق الله ومولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله نهایت ہی واجب الاحترام معزز و محترم سامعین کرام علماء و مشائخ کرام اور حاضرین محفل آج ہم قائد ملت اسلامیہ عاشقوں کے سپہ سالار مجدد وقت امام الائمہ شیخ الحدیث و تفسیر حضرت علامہ مولانا خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ایصال ثواب کے لیے جمع ہیں۔ معزز سامعین کرام، ایک ہوتی ہے سنی سنائی باتیں اور ایک ہوتی ہے حقیقت، اور اپنی آنکھ سے دیکھے ہوئے مناظر جن کو ہم ساری زندگی نہ بھول سکتے ہیں اور نہ دنیا بھولے گی، جن آنکھوں نے دیکھا ہے، کثیر تعداد میں یہاں آباد بیٹھے ہیں جنہوں نے وہ مناظر دیکھے ہیں، ہمیں سمجھ آئی ہے اس میدان میں جب ہم کھڑے تھے کہ ہم نعرہ لگاتے نا حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں، مجدد وقت، اور پھر ہر صدی کے بعد جو مجدد آتا ہے، مجدد کا کام کیا ہوتا ہے، بس میں یہی بیان کروں گا۔ مجدد کسے کہتے ہیں؟ جو نماز کے بارے میں بتائے، حقوق اللہ کے بارے میں بتائے، حقوق العباد کے بارے میں بتائے، اسے مجدد کہتے ہیں۔ مجدد یہ ہوتا ہے۔ مجددوں کا کام، اگر حضرت مجدد الف ثانی کا کام دیکھیے تو انہوں نے کیا کیا، اگر علامہ صاحب کی ساری زندگی کو ملائیں حضرت شیخ مجدد الف ثانی کے ساتھ تو پتہ چلے گا کہ مجدد وقت کسے کہتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ مجدد وقت جو ہے، اعلی حضرت نے جو جملہ ارشاد فرمایا اسی پر بات ختم کر دی اعلی حضرت نے، کہ ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فرو، ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فرو ہیں۔ اعلی حضرت نے فرمایا نماز، روزہ، حج، زکات سب فرو ہیں، اصل الاصول بندگی اس تاجور کی ہے، اصل الاصول بندگی اس تاجور کی ہے، اور اس تاجور کی بندگی جس نے کی ہے، کروڑوں دلوں میں جس نے عشق کے مصطفیٰ کو اجاگر کیا، مجدد اسے کہتے ہیں، اسے مجدد کہتے ہیں۔ اور اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وقت کے اولیاء چٹائیاں بچھا کر بیٹھے ہیں، وقت کے اولیاء سڑکوں پہ بیٹھے ہیں، کیا کر رہے ہو، کس انتظار میں ہو؟ عاشق مصطفیٰ کے جنازے کی انتظار میں۔ اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ جنہیں تم قطب الاقطاب کہتے ہو نا، جنہیں اولیاء کہتے ہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھا بیٹھے ہیں۔ واللہ ایک منظر اور دیکھا وہاں، کہ دنیا، جیسے نیوزی لینڈ کے میڈیا نے کہا کہ 1,70,00,000، یہ فگر بھی ان کے اپنے فگر ہیں، یہ تو وہ لوگ تھے جو وہاں موجود تھے، ہم ان کو نہیں گنتے جو وہاں موجود تھے۔ ہر وہ بندہ جو گھر میں بیٹھا تڑپ رہا ہے کہ میں نہیں پہنچ سکا، ان کو بھی تو شمار کریں، ان کو بھی تو شمار کریں۔ وہ لیڈیز، وہ خاتون جو گھر میں بیٹھی رو رہی ہے، جو جنازہ نہیں پڑھ سکتی، شریعت نے اجازت نہیں دی ہے، وہ کہتی کاش میرے بیٹے جو میں گود میں لے کے بیٹھی ہوں یہ جوان ہوتا تو میں رضوی کے جنازے میں بھیجتی، اس کو بھی تو شمار کر۔ ہر بندہ تڑپ رہا ہے، جو گیا ہے وہ کہتا ہے کہ میرا سینہ چوڑا ہو گیا، فخر سے کہتا ہے کہ میں ایک مجدد
आशिक जो वक्त था उसके जनाजे में मैं शरीक हुआ। तो ये जो ना जा सका वो भी रो रहा है। कौन सी तंजीम ऐसी है, कौन सी सियासी मजहबी शख्सियत ऐसी है कि जो रिजवी के जाने पर रोया नहीं, जिसकी आंखों से आंसू नहीं निकले। मौलाना अशाह नूरानी के जनाजे भी हुए, वक्त के इमाम थे। मौलाना अब्दस्तार खान नियाजी का जनाजा भी हुआ। हारून रशीद बीडिया पे बैठ के कहता है मैंने सरकारी सतह पर जियाल हक का जनाजा भी देखा, भुट्टो का जनाजा भी देखा, मैंने बड़े बड़े जनाजे देखे। आज तक मीनारे पाकिस्तान को कोई भर नहीं सका। और चश्मदीद गवाह है, मुझे उलमा ने बताया, काजी अब्दुल गफार ने, जामिया नईमिया तक सफे बनी हुई थी। जामिया नईमिया के स्टूडेंट शालीमार बाग से लेकर शाहदरा तक, सकीम मोड़ तक। मुझे हरूनाबाद के मौलाना मोहम्मद अहमद ने बताया कि साबर वो जो नियाजी अड्डा के बाद वहां इंटरचेंज है, वहां गाड़ियां खड़ी करके पैदल चल के आए। रहमतुल्लिल आलमीन मस्जिद मुल्तान रोड से लेकर जब रिजवी साहब के वो जनाजे की गाड़ी जा रही थी तो लाखों लोग आगे थे, लाखों पीछे थे। और यहां किबला हजरत साहब फरमा रहे थे कि लोग पूछ रहे थे चेहरा किस तरफ करना है, मुंह किस तरफ करना है। जनाजा तो है मीनारे पाकिस्तान में और जनाजे वाला खड़ा है नियाजी अड्डे में। और ये वो मंजर है, अगर मैं कहूं तो वल्लाह ये वो मंजर था कि जो काबे के तवाफ का मंजर होता है। इसमें कोई मुमालगा आई नहीं है, जनाजा पड़ा है, चारों तरफ दुनिया है। और वक्त के औलिया, वो कहा ना हजरत कोट मिठन शरीफ ने, गौस कुतुब सब उरे उरे रे आशिक जान अगेरे हो। सानू ते इन शेरां दी समझी होना आई, समझी आ पाई इस शेर की कि वो जो कहा करते थे वो कौन से आशिक होंगे कि जो मुकाम गौसियत से भी आगे होंगे, मुकाम कुतुब अल अब्दाल से भी आगे होंगे, वो कौन से आशिक होंगे। वो बता दिया गौस कुतुब सब उरे उरे रे आशिक जान अगेरे हो। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब आए, इरफान शाह मशदी आए, आसिफ जलाली आया, सारे आए, किसी ने सलाम तक नहीं लिया। बस जो चार थे, है तो ना कि लीडर आए तो दौड़ के भागता है, नहीं, उन्होंने कहा आज तुम्हारे लिए नहीं आए, आज रिजवी के लिए आए, आज तुम्हारी अजमत के लिए नहीं आए। ऐलान हो रहा था कि मशायखे उज़्ज़ाम कोई पहली सफ नहीं है, कोई आखिरी सफ नहीं है, कोई पहली सफ नहीं थी वहां। पहली सफ वही थी, उलमा इकराम आगे तशरीफ ले, पहली सफ वही थी जो अब एम्बुलेंस खड़ी है, लाखों दुनिया उसके आगे है, लाखों दुनिया उसके पीछे है। मैं तो मेरे जज्बात अपने, और मैं ये कहता हूं कि अलामा रिजवी साहब की जो इस दुनिया से जाना है, जिसको हम मौत से तबीर करते हैं, लेकिन ये मौत हकीकत में हयात, हयात अब्दी, ये हकीकत में हयात अब्दी है, हयात अंतिजीवन कि वो हयात है। और फिर अलामा साहब गए हैं तो पूरी दुनिया को जोड़ कर गए, पूरी दुनिया को जोड़ गए, सारे मसलकों को जोड़ गए और सारी मिल्लत इस्लामिया को जोड़ गए। अलामा हाफिज हुसैन अहमद साहब, मौलाना बशीर अहमद साहब के बेटे तशरीफ लाए, वेलकम कर। मौजूद साहब ने किराम, ये वो चश्मदीद, चश्मदीद गवाह है हम। कोई पूछे 1,70,00,000, सिर्फ उस तादाद को 1,70,00,000, बाकी पीछे पाकिस्तान में क्या बचा है मुझे बताइए, तवज्जो फरमाएंगे। पाकिस्तान की कितनी आबादी, पाकिस्तान की 22-23 करोड़ आबादी है, तो अगर 2.25 करोड़ वहां, तो बाकी कितने बचे जो घरों में बैठे हैं वो भी रो रहे हैं। और हमारे दोस्तों ने बताया कि जुमातुल मुबारक ये जो पिछला गुजरा है, यूरोप से लेकर एशिया तक, शर्क से गर्ब तक, कोई मुसलमानों की मस्जिद में ऐसा जुमा नहीं हुआ जिसमें खादिम हुसैन रिजवी के लिए दुआ नहीं की, जिसमें खादिम हुसैन रिजवी पर खुतबा नहीं पढ़ा गया। हाफिज हुसैन अहमद साहब तशरीफ फरमाए, मौलाना बशीर अहमद शाद साहब, आधा घंटा उन्होंने खादिम हुसैन रिजवी पर जुमा पढ़ाया। मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने जो जुमले लिखे हैं, कमाल के जुमले, उन्होंने कहा, मैंने कहा
मौलाना तकी उस्मानी साहब कहते मुलाकात हुई है कि आप बाज़ुकात जुमले बड़े सख्त कह देते हैं और बड़े तल्ख जुमले कह देते हैं। फरमाया कि जिस मुकाम इश्क मुस्तफ़ा पे बैहूं तकी उस्मानी तू होता तो तू भी यही करता। उसने कहा मैं मौलाना तकी उस्मानी फरमाते हैं कि मैं समझता हूं कि वहां आसमान से फरिश्तों का नजूल हुआ और वल्ला हुआ हो हुआ। और जैसे आज साहब बता रहे थे हमने आसमान पर देखा कि परिंदे ऐसे तवाफ कर रहे हैं, घूम रहे हैं पूरे ग्राउंड पे परिंदे बुटू। और उसने कहा क्या कहा, किस एंकर की बात कहूं, किसने क्या नहीं कहा। हामिद मीर ने कहा, हामिद मीर ने कहा कि जनाजा तो है खादिम रिजवी का लेकिन इस जनाजे ने बड़ों बड़ों के जनाजे भी निकाल दिए, बड़े बड़ों के जनाजे भी क्यों निकाल दिए। वो मीडिया जिसने खादिम से रिजवी की हकीकत को अयान ना होने दिया, लेकिन तुझे पता नहीं है ये आशिक किसका है, तुम्हें खबर नहीं है ये मोहब्बत किससे करता है। मुजद्दद वक्त वो होता है, मुजद्दद हम उसे गिरदानते हैं कि जिसने अपनों में भी गैरों में भी सिर्फ पाकिस्तान में रही पूरी मिल्लत इस्लामिया के दिलों में इश्क मुस्तफा को उजागर किया। और आला हजरत कह गए हैं कि इश्क मुस्तफा के सिवा कुछ नहीं है, ये नमाज रोजा हज जकात सब कुछ है, मसाइल की किताबें हैं, लोग तकरीरें भी करते हैं, लोग दिन रात इस पर बासुत तबहीस भी किताबें हैं, हजारों किताबें मौजूद हैं, हजारों मदारिस मौजूद हैं, लेकिन जो खादिम रिजवी कर गया वो सदियों से मदरसे ना कर सके, वो सदियों से वो लोग ना कर सके। वो क्या था, ये हवा का झोंका ये कहां से आया और कहां चल गया। आज कामरान खान दुनिया न्यूज का उसका तबसरा सुने, उसने कमाल किया, एक घंटा प्रोग्राम किया, उसने कहा कि वह एक आहद था जो पूरा हो गया। हसन नसार जियो न्यूज का कहता है खादिम रिजवी आंखों में आंसू हैं, कहता है, मुझे तेरी हकीकत का पता चलता तो नंगे पांव चलकर तेरे पांव धो के पीता मैं। दुनिया वाले वक्त, ये जो नारा है मैं लोगों ने बताया कि ये मदीना तैयबा की गलियों में भी लगा, मक्कातुल मुकर्रमा की फजाओं में लगा, अमेरिका में लगा, फ्रांस में ये नारे लगे, यूरोप में ये नारे लगे। हम बचपन से, जहां तक मैं अपनी जिंदगी की बात करूं, मेरे मुरब्बी मुर्शिदी तशरीफ फरमा है, हम गुफ्तगू करते रहे, अलहाज शेख अयूब साहब हैं, सफ़ेद दाढ़ियाँ होंगी, इनकी ज़िंदगी गुजर गई, मेरे दूसरे मसलक के लोग बैठे हैं, मुझे ये बताइए कि हम भी तो यूनिवर्सिटियों से फारग हैं, हम भी तो मदारस से पढ़े हैं, हम भी तो है कॉलेज और यूनिवर्सिटियों के तलबा जनाजे में शरीक है। जब हाई कोर्ट के करीब से गुजरा ना जनाजा, हाई कोर्ट के करीब से गुजरा, हम तो वहां थे, हमें तो पता नहीं था क्या हो रहा है, लाखों मन फूल हाई कोर्ट के वकला और जज साहबान ने फेंके, उन्होंने खराज तसीन पेश किया। और सात घंटे मीडिया ने बताया, सात घंटे में रहमतुल्लिल आलमीन मस्जिद से एम्बुलेंस पहुंची मीनारे पाकिस्तान, लाखों लोग आगे, रास्ता नहीं मिल रहा। और मैंने हैरान रह गया, जैसे वो आप देखेंगे कि एम्बुलेंस के आगे जो सिक्योरिटी है और जो दाएं बाएं टीएलपी के लोग हैं, ऐसा प्रोटोकॉल तो किसी बादशाह को भी नहीं मिला होगा, किसी बड़े से बड़े सदर। अमेरिका वालों तुम्हें क्या पता कि ये आशिक रसूल का जनाजा जाए। मैं तो कहता हूं कि ये जनाजा ना तो दुनिया में हुआ, शायद किसी का होगा, शायद किसी आशिक रसूल का को आएगा तो होगा, लेकिन जो जनाजा खादिम हुसैन रिजवी का हुआ पूरी दुनिया से, इमाम आजम अबू हनीफा के मजार से जो उनके खलीफा वो भी आए, बगदाद शरीफ से लोग आए, पूरी दुनिया से लोग आए, तजियती पैगाम आए। खुश किस्मत हैं वो लोग जो वाबस्ता हैं खादिम हुसैन रिजवी के साथ, और वो खुश किस्मत हैं, अपनी किस्मत पे नाज करें वो लोग कि जिन्होंने, और ऐसी ललकार मीडिया कहता है, वो लिबरलिज्म लोग जो इस्लाम का नाम लेना पसंद नहीं करते थे वो कहते थे ऐसी ललकार। और फिर याद रहे
मैं आपको एक और तारीखी बात बताता हूं, इमाम आजम अबू हनीफा की जिंदगी को, बड़े तो वो हैं, मैं ये नहीं कहता कि ये उनसे बड़े हैं, लेकिन कुछ जुज़वी सिफात होती हैं जो किसी किसी को मिलती हैं। इमाम आजम अबू हनीफा ने ललकारा तो एक हुक्मरान को, इमाम अहमद बिन हम्बल ने ललकारा तो एक हुक्मरान को, खादिम रिजवी ने ललकारा तो चार हुक्मरानों को, चार हुक्मरानों को ललकारा है। वक्त के इस हुक्मरान को भी ललकारा, वक्त के साबित फिरौन को भी ललकारा, जर्नैलों को भी ललकारा, और ऐसी ललकार, ऐसी ललकार वो अगर जचती थी तो वो खादिम हुसैन रिजवी को जचती थी। उसने जनरलों को ललकारा, सदूर वज़ीर आज़म को ललकारा, वल्लाह किसी को उसने ये क्या है, थोड़ी सी इज्जत मिल जाए तो लोग अपने इल्काबात, लोग गाड़ियां, लोग बंगले, पता नहीं क्या क्या अपनी वसत खरीदना शुरू कर देते हैं। हसन नसार ने कहा, ओ मैं तो हैरान रह गया, हैरान रह गया जब मुझे खबर पहुंची कि रहमतुल्लिल आलमीन जो मस्जिद है उसके ऊपर चबारे पे खादिम हुसैन रिजवी रहता है तंग गली में, और व्हील चेयर को शगिर्द उठाकर ऊपर पहुंचाते हैं, और जिसके पास एक आम करोला गाड़ी है, पजारो नहीं है, आम करोला गाड़ी पे खादिम हुसैन रिजवी सफर कर। उसने कहा कि मैं, मेरी अकल दंग रह गई, ना आलिम का बेटा है, ना किसी पीर का बेटा है, ना गद्दी नशीन का बेटा है, ना जिम्मेदार का बेटा है, ना किसी सियासी मजहबी शख्सियत का बेटा है, गरीब घराने का बेटा है, गरीब बाप का बेटा है, लेकिन जो दौलत मिली है वो दुनिया कायनात खरीद नहीं सकती, इस दौलत को सारी दुनिया पलड़े में रख दो, तुम तो खादिम हुसैन रिजवी का ये जज्बा खरीद सका कोई? लोग बड़े बड़े धरने हुए, बड़े बड़े इत्तेमात होते हैं, होते रहेंगे, बड़े बड़े लोग आएंगे, लेकिन खादिम रिजवी तेरा जैसा शेर कहां से लाएं, कहां से लाएं तुझ जैसी शख्सियत। और मैं कल उलमाए कराम ने जो खराज अकीदत पेश किया, मैं बताऊं कि मुजद्दद वक्त का जो लकब मिला, और एक सैयदजादे बताते हैं, उन्होंने कहा कि मैं जिम्मेदारी से ये बयान कर रहा हूँ चूंकि मैंने समाअत किया उनसे, उन्होंने कहा कि ये जो काम होता है ना, अल्लाह हर बंदे से नहीं लेता, ये तो आप भी जानते, हर बंदे से नहीं लेता। उन्होंने कहा कि मैंने अपनी आंखों से देखा खुद कि अलामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के यहाँ दाएं कंधे पे मोहर लगी हुई थी जिस पर मोहम्मद लिखा हुआ था। उन्होंने कहा कि मैंने बयान किया तो खादिम हुसैन रिजवी साहब मेरे साथ लड़ पड़े, नाराज हो गए। उन्होंने कहा कि मेरी इजाजत के बगैर तूने ये क्यों किया है? तो ये अल्लाह खास बंदों को आगे लाता है और उनसे काम लेता है। बहरहाल अलामा प्रोफेसर ऑन मोहम्मद सईदी अजीज दमजदोहू ने जो मुजद्दद वक्त की सिफात लिखकर जो उन्होंने फरमाया कि खादिम हुसैन रिजवी ने क्या कारनामा सर अंजाम दिया जो आज तक लोगों ने छुपाए रखा, वो चंद पॉइंट मैं आपके सामने पढ़ के सुनाता हूँ। फरमाते हैं कि क्या क्या कारनामे सर अंजाम दिए जो कयामत तक बाकी रहेंगे। दुनिया भर में लब्बैक या रसूलुल्लाह के नारे की गूंज, एक मिनट एक मिनट, नमूसे रिसालत पर जान कुर्बान कर देने वाली अजीम फोर्स की तैयारी। इतराफ करते हैं, आलमी गुस्ताखन रसूल के ईवानों में खलबली, अकीदा खत्म नबुव्वत तहफ्फुज का अजीम शऊर बेदार किया, अफकार व कलाम आला हजरत का फरोग, फिक्र इकबाल की तजदीद, इस्लामी इनकलाब निजाम सियासत का शऊर, यजीदा ने असर की आंखों में आंखें डालकर बात करने की जुर्रत, इश्क रसूल में फनायत का लाजवाल बेमिसाल इजहार, जहाद इस्लामी के जज्बे की असर नौ बेदारी, कश्मीर और अहले कश्मीर के हकूक की तवाना आवाज, तहफ्फुज़ नमूस सहाबा व अहले बैत की अजीम अलम बरदार, लाखों फराद के दिलों में शरीयत मुतहरा पे अमल की तरफ, फरंगी तालीम की बजाय दीनी तालीम की अजमत का जज्बा पैदा किया, दीन की सरबुलंदी के लिए खौफ बेखौफ होकर हर तरह की कुर्बानी देने का जज्बा पैदा किया, मजहबी कायदीन के लिए, किसके लिए? मजहबी कायदीन के लिए अजीम तरीन जनाजे की सूरत में अहम पैगाम। ए गद्दी नशीनों, ए सैयदजादों, ए पीरो, मजहबी लीडरों, जनाजे ऐसे बड़े नहीं होते, जनाजे ऐसे बड़े नहीं होते, जनाजे दौलत से बड़े नहीं होते,
इश्क मुस्तफ़ा पे कुर्बानी देने से जनाजे बड़े होते हैं। हुक्मरानों की आंखों में आंखें डाल देने वाली शानदार फिक्र और आइंदा तवील अरसे तक दीन और मसलक की बकाओ इस्तेहकाम का इंतजाम कर गए। जुमला मजाहिब मसालिक मकादब शोबाहे जिंदगी की तरफ से जबरदस्त पजीराई का हसूल। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की तरह जिस्म और जान हर तरह की मुजालम की बर्दाश्त। इतना अजीम तर काम माजूरी की हालत में और सिर्फ 10 साल के कलील अरसे में। कल मीडिया ये कह रहा था कि वो जो टांगों वाले जब कांपते थे तो माजूरी वाला ललकारता था। यार हैरान कुन बात नहीं, पीर डर रहे थे कि हमें हथकड़ी ना लग जाए। मुझे तो वल्लाह मैं कसम उठा के कहता हूं, मुझे तो कुरान की बेशुमार आयात की तफसीर जनाजे पे पता चली, इकबाल के शेरों की तफसीर जनाजे पे पता चली, सुल्तान और आरिफीन के शेरों के जनाजे की तफसीर जनाजे पे पता चली। क्या फरमाया कि हजरत सुल्तान और आरिफीन ने, आपने फरमाया कि जिस मंजिल नू इश्क पचावे ईमान नू खबर ना काई। और तुमने ईमान बताया लोगों को, अमल बताया लोगों को। सुल्तान उल आरिफीन फरमाते जिस मंजिल नू इश्क पचावे ईमान नू खबर न काई। ये वो दे गया फिकर अलामा खादिम हुसैन रिजवी। और अशार की जो इकबाल ने कहा ना, कोई काबिल हो तो हम शाने कई देते, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं। और अगर कोई आलम दीन यहां बैठे हैं, कोई तकरीर करना चाहे कि वरफअना लका ज़िक्रक, के महबूब हमने आपके जिक्र को आपकी खातिर बुलंद कर दिया, मुझे बताओ कैसे तफसीर करोगे। अल्लाह ने अजान में आपका जिक्र किया, नमाज में आपका जिक्र किया, ये सारी तफसीरें अपनी जगह, लेकिन अल्लाह ने दुनिया वालों को बताया, ये तो शान है खिदमतगारों की, सरदार का आलम क्या होगा। ये तो मेरे खादिम रिजवी की शान है जिसने मेरे नबी के साथ सच्ची मोहब्बत लगाई है, जिसने लौ लगाई है, ये तो उसकी शान है। तुम खाके बनाते हो मेरे मुस्तफा, जाओ बनाते फिरो। और अभी उनकी भी जो बारी आएगी वो भी दुनिया देखेगी। ये वो इश्क जिस मंजिल नू पहचानदा है ना, फरमाता उत्ते ईमान नू खबर ना काई। सारी जिंदगी लोग मेंबरों पे बैठ के कहते हैं ईमान ईमान, अमल अमल, सब कुछ। और रिज़वी बता गया जुमला फराइज़ फरू है, असलुल उसूल बंदगी उस्ताजवर की है। और हशर में देखेंगे, देखेंगे कि लाजिम है कि हम भी देखेंगे। जब ताज उछाले जाएंगे, जब ताज उछाले जाएंगे, जब तख्त गिराए जाएंगे, लाजिम है कि देखेंगे, हम भी देखेंगे। जब एक इन हुक्मरानों के ताजों को उछाला जाएगा, तख्तों को गिराया जाएगा, और खादिम रिजवी को याकूत के सोहों पे अर्श के साए में बिठाया जाएगा, हम भी देखेंगे, हम भी देखेंगे। जब रूहुल अमीन के जुर्मत में, जब मलाइका के जुर्मत में वो काली कमली वाला आएगा, हम भी देखेंगे। लाजिम है कि हम भी देखेंगे। उस शाका ने मुस्तफा की शान को क़यामत वाले दिन देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे। ऐ हुक्मरानों, जब तुम्हारे ताज उछाले जाएंगे, जब तख्त गिराए जाएंगे, जब उस शाका ने मुस्तफा को बुलंद किया जाएगा, देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे। तो मौज़ो सामिने किराम, ये वो मेरी चंद बातें हैं, मेरे जो जज्बात हैं, मैंने जो इजहार किया। वल्ला है ये अब सब अगे तशरीफ ले, आ जाओ अगे आ जाओ। मौलाना कादर कश्मीरी साहब के बेटे तशरीफ लाएँ, अब्दुलरहमान साहब वेलकम करते हैं। मौज़ो सामिने किराम, आखिर में मैं यर्ज करूँ, लब्बई का नारा लगता है ना। ATI ने पीछे अंजमन तलबा इस्लाम ने नारा दिया था, सैयदी मुर्शदी या नबी गुलाम है रसूल के गुलाम। उसके बाद हमें कोई दीनी नारा, लोगों ने अपने नारे तो ईजाद किए, अपने नाम के तो ईजाद मिले, और आज तक कोई ऐसा प्रोग्राम मुझे दिखाइए कि जिसमें खादिम हुसैन रिजवी का नारा लगा हो तो उसने नारा लगने दिया। फरमाया ओए बस करो, बस करो नारा, नारा नारा तो मालका ना होता है, ठीक है। उसने अपना नारा नहीं लगने दिया, उन्होंने कहा मालकों की बात करो, आका की बात करो, और लब्बैक या रसूल अल्लाह का नारा दिया। एक और नारा दिया जो क्यामत तक बाकी है,
بڑے بڑے علماء شیخ الحدیث و تفسیر گزرے, کسی نے یہ حدیث ہی عیان نہیں کی. فرمایا من سب نبیین من سب نبیین من سب نبیین من سب نبیین, زور لگا دو, من سب نبیین من سب نبیین من سب نبیین من سب نبیین, گستاخ رسول کی ایک سزا, گستاخ رسول کی ایک سزا. لبئی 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 یا رسول اللہ لبئی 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 یا رسول اللہ لبئی. من سب نبیین من سب نبیین من سب نبیین, گستاخ رسول کی ایک سزا. اور سب سے بڑھ کر وہاں مینار پاکستان کے ایوانوں میں جو خوشائند بات سب کے لیے, وہ یہ کہ تدفین سے پہلے جو امیر مقرر ہوا نا, وہ صرف حافظ نہیں ہے, وہ علامہ ہے. دورہ حدیث میں ایک سال رہ گیا, امیر آتے رہتے ہیں, ہزاروں امیر اب بھی موجود ہیں, بڑے بڑے کلگیوں والے لوگ موجود ہیں. ان کی عظمت کو سلام, ان کے کام کو سلام, ان کے جو کچھ بھی کیا سب کو سلام کرتے ہیں سب. چونکہ نبی کا جو غلام ہے ہمارے سر کا وہ تاج ہے, کسی سے کوئی اختلاف نہیں ہے ہمیں. لیکن جو امیر مقرر ہوا نا, اس کا دل شیر سے بڑھ کر ہے. یہ شیر سے بڑھ کر اگر آپ کہیں یہ سعد رضوی وہ ہے. مجھے ہارون رشید نے میڈیا پہ کہا کہ اب جو دھرنے کی قیادت کی ہے نا, یہ سعد رضوی نے کی ہے. علامہ خادم حسین رضوی صاحب تو بہت لیٹ آئے چونکہ بیمار تھے, اس نے کی ہے. اور شیر کی طرح یہ دھاڑتا ہے, عقل مند ہے, پڑھا لکھا ہے, دانشور ہے. اور ہم امید کرتے ہیں, اور اس نے جنازے پہ کہا تھا کہ جشن منانے والے کافروں, جشن منانے والوں ظالموں, خادم حسین رضوی ایک نہیں لاکھوں چھوڑ گیا, لاکھوں خادم حسین رضوی وہ چھوڑ کر گیا ہے. اور یہ مت سمجھنا کہ کیے ہوئے معاہدے ختم ہو جائیں گے, یہ کی ہوئے تحریریں تم کہو گے کہ مٹ جائے گی. اس نے کہا نہیں, خادم حسین رضوی آئیں گے, تم سے پوچھیں گے یہ معاہدہ کیا پورا کیا یا نہیں کیا. اور وہ بھی شیر دل رکھتا ہے, بس دل شیر جیسا چاہیے. بندے تو لاکھوں پھرتے ہیں, بندے تو قائدین تو ہزاروں پھرتے ہیں. اللہ اس ہمارے بھائی کی عمر دراز فرمائے, اس کو استقامت عطا فرمائے, اللہ اس کو صبر عطا فرمائے. واللہ 1,70,00,000 میں جب نعرہ لگتا تھا نا لبیک کا, آسمان نے بھی سنا ہوگا, زمین کے نظاروں نے دیکھا ہوگا, فرشتے سماعت کر رہے ہوں گے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ میرے آقا خود تشریف فرما ہوں گے, میرے آقا اپنے اس غلام کو لینے کے لیے انتظار کر رہے ہوں گے. خادم حسین رضوی آ, لحد میں رخے شہ عشق مصطفیٰ کا داغ لے کے چلیں, اندھیری قبر سنی تھی چراغ لے کے چلیں. وما علی الا البلاغ.